जिंदाबाद।
اللہ تعالیٰ تعالیٰ کا فضل کرم ہے، ہاں بھائی یار کروڑ مقام ملا ہے، انسان کو شکر بھی ادا کرتے ہیں کہ مولانا کسی جلال نے ہم تمہیں داروں کی تقدیر سوال دی. حاضرین کرام، الحمدللہ اللہ کا فضل ہے، معصومہ بی کی پیدا ہوئی مسلسل چار پانچ دن سے، جہاں پر جو نشستیں چل رہی ہیں یہ اللہ کی مصلحت کے تحت ہیں. پچھلے بار جب نشست چلی تھی تو باہر پہ اور ان ولیوں کا صدقہ ہے کہ پھر ہم کو اندر بلا لیا. کہا کہ اتنا دور بھی بہترین مت چلاؤ اور قریب بھی بنا. یہ اولیاء اللہ کی بڑی کرم ہے، اور کیوں نہ ہو کیونکہ ہم ولی اللہ کے ماننے والے بھی ہیں اور ہم ان کے اوپر اپنی جان قربان کرنے والے بھی ہیں. ولی والوں کا کبھی بھی دامن خالی نہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں بڑی مشکل ہے، دنیا سے بڑی معمولی چیز ہے سارے حقیقت کی دولت و آخرت. یہاں تو کچھ نہ کچھ تکلیف ہاتھ پیر مار کر آپ دولت تو کما سکتے ہو، لیکن آخرت کی دولت نہیں کما سکتے. میرے بھائی، ہم کو ولیوں کی بارگاہوں سے آخرت کی بھی دولت ملتی ہے، ان کی نوازش بھی ہو جائے تو دنیا کی بھی دولت ملتی ہے. اللہ کا بڑا احسان ہے، اللہ ہم کو، ہمارے بچوں کو، ہماری نسلوں کو، قیامت تک آنے والے ہمارے تمام خاندان کو ان اولیاء اکرام اور سادات عظام کی نسبت سے محبت سے مشرف و مالمال کرے. بس یہ دعا ہے اور دعا کر دے گا ہمارے حیات کے مولا حضور سر عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو تو دنیا بھی مانگنا آخرت بھی مانگنا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن حدیث میں حضور کے اس فرمان کے مطابق آیت کریمہ نازل فرمائی ہے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقینا عذاب النار. اے اللہ، ہماری دنیا بھی بہتر بنا، ہماری آخرت بھی بہتر بنا اور ہمیں عذاب جہنم سے محفوظ کرنا. جی الحمدللہ، یہ مہینے لگاتے ہیں ہم لوگ، پاگل نہیں ہیں کہ رات رات بیٹھ کر اتنے خرچہ کر کے یہ مہینے لگائے، ہم کو اس کا بدلا بھی ضرور دے دے. بے شک دنیا میں بھی دے گا، آخرت میں بھی دے گا، بدلا ملے گا. اس لیے ہم محفل نہیں لگاتے، محفل لگاتے ہیں تو بدلا ملے گا. ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ہم کو بدلا ملے گا، ثواب ملے گا. یہ آپ کو بڑی ذمہ داری کی بات ہے. تھوڑے کام ہوتے ہیں جو ثواب کے لیے کیے جاتے ہیں، تھوڑے کام ہوتے ہیں جس میں ثواب کا تصور نہیں کیا جاتا. نماز پڑھو ثواب ملے گا، روزہ رکھو ثواب ملے گا، حج کرو ثواب ملے گا، عمرے کرو ثواب ملے گا، صدقہ کرو ثواب ملے گا. سڑک سے کوئی غیر مناسب چیز جو کسی کو بھی تکلیف پہنچاتی ہو، چاہے وہ کاٹا ہو، پتھر کا تنکا ہو، دور کرو ثواب ملے گا. بے شک یہ تمام چیزیں جب آپ کرو تو خیال رہتا ہے ثواب ملے گا. مجھے آپ عاشقوں سے ایک سوال ہے پوچھنا چاہتا ہوں، ذرا دل سے بتا دوں ذمہ داری کے ساتھ، دل کی گہرائی سے. آپ جب نماز پڑھتے ہیں خیال کیا کرتے ہیں؟ نماز پڑھیں گے تو میڈیا میں دل کی سوال ہے، یہ خیال ہوتا ہے جی. اور ہمارے خطیب و امام بھی اپنے تقریروں میں بعض نصیحتوں میں یہی بات کہتے ہیں کہ بھائی نماز پڑھو اللہ ثواب کرا دے. صحیح بات ہے، کوئی کوئی بات نہیں، سلام کرو ثواب ملے گا، نماز پڑھو ثواب ملے گا، روزہ رکھو ثواب ملے گا، رستے سے پتھر ہٹاؤ ثواب ملے گا،
इधर भी चढ़ाई है, आप तो चली नहीं चली, मुझे बहुत चली। उस बच्चे की मेहनत तो जाया मत करें, क्योंकि आज इंशाल्लाह बड़ा जबरदस्त सम्मान मैंने छेड़ा है। आपका साथ रहेगा तो इंशाल्लाह जन्नत में हमारा मुकाम रहेगा। बड़ी जिम्मेदारी के साथ, बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोली है। सवाब की नियत रहेगी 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 के सवाब का जो मेहनती लगाए इस दरगाह की कमेटी वाले और यहाँ जो उलमा बैठे हैं, हफाज बैठे हैं, इनसे भी मेरा सवाल, आपसे भी सवाल और कमेटी के जितने भी अराकीन जितने भी लोग हैं उनसे भी मेरा सवाल है कि मेरे भाई बताओ, ये सारे काम करते हो तो नियत रहती है सवाब का काम है, करोगे सवाब मिलेगा। मुझे ये बंदा भी इस सवाल का जवाब दो, क्या किसी ने यह सोचा है कि मिला करेंगे तो सवाब मिलेगा? दिल से कहो, मैं दिल से पूछ रहा हूं। हम जब नमाज पढ़ते हैं ख्याल ऑटोमेटिक आता है कि नमाज पढ़ने से सवाब, बेशक सवाब के लिए नमाज, सवाब के लिए सदका करो, सवाब के लिए काम करो, सवाब के लिए पत्थर बिठा रहा, ये सारे काम जब करते हैं तो लिए देते सवाब मिलेगा। जब मिलादुन नबी मनाते हैं, महफिले लगाते हैं, मैं सारे लोगों से मुखातिब हूं, उलमा से भी, क्या ये ख्याल से आते हैं कि सवाब मिलेगा इसके लिए? ये इंसान के जीवन में ख्याल हो कि मिलादुन नबी में हम जा रहे हैं तो सवाब मिलेगा, मिलाद में बैठ रहे हैं सवाब मिलेगा। है जवाब आपके पास? मैं हूं जब हम है तो क्या आलम है, क्या बात है, हम है तो क्या आलम है। हम वो खानदान से निस्बत रखते हैं कि पीछे घुमाने वालों को पकड़ता जन्नत में आगे बढ़ते ले जाते हैं। हम आपको छोड़ने वाले नहीं है, जब ने हमको हुक्म दिया है कि मेरी उम्मत को अकेला नहीं छोड़ना, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ दवाई तो उलमा भी आपको देते हैं। हमारे घर की तारीफ हम क्या करें, उलमा से आपने सुना है कि हम छोड़ने वाले नहीं है, हम जो पकड़ते हैं ना कयामत में हुजूर से मिलाने तक छोड़ते हैं। और मेरे आका ने फरमाया है कुरान और मेरी अहले बैत इन दोनों को इस तरह मजबूत से पकड़ना कि एक दूसरे से जुदा होने वाले नहीं है, तुम्हें इस तरह पकड़ेंगे कि कयामत में मेरे सामने ला कर पेश होना। आपने सोचा है कि हम मिलाद उन नबी में जाते, किसी से भी आप पूछ रहे बेटा कहाँ जा रहे हो, बोले मिलाद में जा रहे, कहाँ जा रहे हो, ताहिर इमाम साहब का बयान लगा है मासूम नबी की दरगाह में सुनने जा रहे, क्यों जा रहे हो, बयान सुनने जा रहे हैं, मिलाद की नबी है, क्यों जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, क्या मतलब, लेकिन इसमें वो कंफ्यूज होगा जरूर लेकिन बताएगा नहीं कि सवाब के लिए जा रहा है। सारे खुदा के काम जब करते हैं सवाब की नियत होती है, मीलाद में आते हैं सवाब की नियत नहीं होती। मेरे भाई जब किसी के पास जाते हो उसकी ताकत देखकर मांगते हैं, क्या बात है, क्या बात है, जब किसी के पास जाते हो उसकी ताकत देके मांगते हैं, अमल करते हो तो तुम्हारी अमल के किरदार के मुताबिक तुम्हें सवाब मिलता है। नमाज पढ़े तुम्हारी नमाज जैसी है, देखिए फजर की दो रकात नमाज फर्ज है, बेशक जब तुम पढ़ते हो तो तुम्हें ज्यादा सवाब मिलेगा बगल वाले को, किसी को कम मिलेगा किसी को ज्यादा। बोला वही नमाज पढ़ रहा है, तू भी वही नमाज पढ़ रहा है, ये भी वही नमाज, सवाब कम ज्यादा क्यों मिलता? बोले खुशू और खुशू जितना होगा उतना सवाब मिलेगा। तो अमल में सवाब घटता भी है बढ़ता भी है, पहली सब में पढ़े तो इतना सवाब, दूसरी सब में पढ़े तो इतना सवाब, तीसरी में पढ़े तो इतना घटता जा रहा। मस्जिद 21 छतरी 21 सफा बदले सवाब बदल रहा, सब बदल रहा है, पहली सब में पड़े ज्यादा सवाब, दूसरी सब में पड़े थोड़ा कम, तीसरी में गए थोड़ा कम, जैसे सब बढ़ती गई सवाब घटता गया। हम
رمضان کا روزہ روزہ رکھا، تو بھی رکھا میں بھی رکھا، اسے زیادہ ثواب مل رہا اسے کم مل رہا، مطلب کیا؟ رمضان کے روزے میں جس طرح تو روزے کی روح کو پہچان کر تقوی کے ساتھ اپنی زبان کو قابو میں رکھ کر، نظروں کو قابو میں رکھ کر، زبان کو قابو میں رکھ کر، عمل اور کردار کو قابو میں رکھ کر رکھے گا ثواب بڑھے گا، کردار میں فرق آ گیا، زبان کے الفاظ میں فرق آ گیا، نیت میں فرق آ گیا، نظر میں فرق آ گیا، ثواب گھٹا گیا۔ مرغی سے اتنا انہیں بھی سہنے کا، انہیں بھی گوشت چاول کھایا، انہیں بھی گوشت چاول کھایا، انہیں بھی روزہ رکھا، انہیں بھی روزہ رکھا۔ اب میں نے پوچھا اللہ تیرے نزدیک امیر غریب پہ فرق نہیں لیکن ثواب پہ فرق نہیں؟ آہا سبحان اللہ، امیر غریب اللہ کے نظر میں فرق نہیں، کھڑے ہو گئے ایک ہی صف میں محمود ایاز، نہ رہا بندہ نہ رہا بندہ ایاز، تیری نظر میں کوئی کالا نہیں، کوئی گورا نہیں، کوئی حسین نہیں، کوئی بدصورت نہیں، کوئی امیر نہیں، کوئی فقیر نہیں، یہ ثواب میں فرق کیوں؟ کہا اس کی نیت پر ڈیپینڈ، اس کے عمل میں ڈیپینڈ، عمل اچھا ہو ثواب زیادہ ملے گا، عمل میں ساتھ ہو ثواب کم ملے گا، اس لیے یہ خدا کی عبادتوں میں ثواب کم زیادہ ہوتا ہے، لیکن بیدار کی دل میں ثواب کو دیکھا نہیں جاتا، کیونکہ یہاں آگے سب پیچھے سب اوپر سب، اور ایسا عمل ایسی نیت ایسا کردار دیکھا نہیں جاتا، جب بیٹھ جائیں لوگوں تم یہ تصور کرو کتنا ملے گا،
कितना मिलेगा। और याद रखे कोई आशिक मिलाद उन नबी के सवाब के लिए नहीं आता। नहीं सवाब के लिए आ रहा है कोई भी नहीं। जब मस्जिद में जा रहे हैं सवाब के लिए, खुदा के घर को सवाब के लिए जा रहा है, मुस्तफा के घर को मोहब्बत के लिए आ रहा है। हर चीज सवाब के लिए तो ही नहीं जाती, बात ऐसे भी अरकान है साहिब मदीने वाले की मोहब्बत के लिए जाया करते हैं, मोहब्बत मुस्तफा पाने के लिए आया करते हैं। याद रखो हम जब आते हैं लेकिन तो हमारी नीयत नहीं रहती कि अल्लाह हमको सवाब अता करे, बोले मैं क्या पूछे तुझसे, क्योंकि जितनी देर बैठेंगे ना महफिल में तू बेहतर जान तो बड़े बड़े अदना अल्लाह को राजी करने के पीछे पड़े। आज की तस्वीर बगल में मुसल्ला, बोला क्या राजी करने, राजी करने के पैसा पड़ेगा तो बड़े की बिगड़ खाखा को राजी करना। और बात किसे कर रहे हैं, हमारे बुजुर्ग को जो सूखी रोटी भी पानी में रखकर नर्म बनाकर चाटा। तुम कहा, अरे हमारे बुजुर्गों का मुकाबला छोड़ो, हमारे बच्चों के कदमों के बराबर में। तुम कहा हमारे बुजुर्ग का, हमारे बुजुर्गों को चाहने वाले हमारे घर का बच्चा काफी है तुम्हारे। सुन्नी के हर घर का बच्चा शेर है, मोहब्बत करने वाला हर घर का बच्चा शेर है। हमारे घर का बच्चा पहला खड़ा होकर तुम्हारे है तुम्हारा तुम्हारा बहरा आपके कहीना काम मां वो हिम्मत है कि हमें इतना बड़ा ही नहीं खाए तुम्हारा पता जरा दसवा शुगर है हमें चटनी खा लो भी शुगर अदा करते हैं। हम उसे नहीं है, हम अमीरों के पीछे नहीं जाते, हम इमामों के पीछे जाते हैं। हम कौन है अमीर साहेब, तुम्हारी जमात को मुबारक। हम अमीर मेजॉरिटी पर बदला जा रहा है, दर्जना की जमात को अमीर, वो दर्जना जाए तो 20 हुए तो दूसरा अमीर, तीस नावे अमीर। जैसी जमात बढ़ती गई अमीर बढ़ता गया, अमीर बदलता गया, क्योंकि कैपेसिटी होना छोटी जमात को छोटा अमीर, मीडियम जमात को मीडियम अमीर, बड़ी जमात को बड़ा अमीर। जैसी जमात बड़ी अमीर बदलता गया, लेकिन देखो उस नसीब को इमाम मेजॉरिटी पर नहीं बदलता। ये मुक्तदी हो वही इमाम, दस मुक्तदी हो वही इमाम, सौ मुक्तदी हो वही इमाम, हजार मुक्तदी हो वही इमाम। हमने इमाम बनाए हैं, इमामों को हमने नहीं बनाया, इमामों ने हमको बनाया। नहीं छोड़ेंगे मिलादुन्नबी। देखो देखो कौन आया, सुन्नियों का शेर आया। आप लोग कोई बुला भटका एक बार जमात को जो गया है उसको मालूम होगा, कोई गया होगा बुला भटका, छोटी छोटी जमात के लिए छोटा छोटा अमीर हो, थोड़ी जमात बढ़ गई तो एक आलिम साहब को मौलाना को जैसे अमीर होगा। जरा 40 जने 50 जने की जमात है तो मुफ्ती इनकी नजर में मुफ्ती कौन की पता यार। बसू 6 महीने की फरागत वाला हमारे पास शोबे अरबिया खत्म नहीं होता 6 महीने में, हमें सर नमू में रहते हैं मुफ्तिया बन रही। मैं बोला मुफ्ती से बोले साहब ऐसा बोल रही हूँ मुफ्तिया, बोला भाई वो मुफ्तिया नहीं है मुफ्के है, मुफ्के मुफ्तिया है, सिर्फ नाम मुफ्ती लगाने से नहीं होता, तकवा देने की ताकत भी होना सलाह देती है। समझ रहे हैं इनकी जमातों में अमीरा मदर है, हर नए जमाने में एक अमीर, परसों तक तारिक जमील अमीर, अब उन साहिबा के फेवर में आ गया, उन अमीर चल रहा है गुस्सा आया, ये अमीर वो अमीर। मैं बोला हमारा इमाम
हमारा इमाम इसने बोला, बोला भाई तुम्हारे अमीरा तुम्हारी जमात को है, तुम्हारा हमारा क्या मुकाबला, तुम कितने नमाज़ पढ़ रहे हो, कितने भी रोजे रख रहे हो, कितने भी ज़कात दे रहे हो, घर को बीवी बच्चा को घर में अकेले छोड़ दो, माँ बाप को बीमारी हालत में तुमको घरों में पटक कर तुम दीन तबलीग फैलाने गए, हजरत जी जितना भी तुम कर लो तुम्हारा कोई हमसे मुकाबला है। बता रहा हूँ बड़ी जिम्मेदारी के साथ, वजह क्या, तुम्हारी जमात बड़ी तो अमीर जमात के लायक से बनता, हमारा इमाम बदलता है इसने, देखा मस्जिद में चल जाता है जुम्मा में तारा जियारा वो चिमा, तीन में अभी तारा जियारा वो चिमा, इमाम बदलेगा ये हम लोग, इसलिए अमीर को फॉलो नहीं होते, अमीर मेजॉरिटी पर बदला जाता है, इमाम मेजॉरिटी पर नहीं बदलता, क्योंकि इमाम एक होता है, चाहे एक रहे चाहे लाख रहे, सारों को नमाज पढ़ाने वाला एक होता है, अल्लाह अल्लाह। हम इमामों को मानते हैं, हमारे बाबा इमाम है, बारहवीं वाले का सरकार हम लोग इमाम के बगैर ही नहीं है, तो याद रखो मियां अमीर सिखाता इमाम पकड़ के झुकाता, और सुन अमीर की इताअत नहीं करा गुनहगार नहीं, अमीर की पैरवी नहीं करा तो तेरी नमाज नहीं टूटती, नमाज में ईमान की पैरवी लाजिम है, अमीर अमीर कहने वाले नमाज में भी ईमान के पीछे आते हैं, अमीर जमात तक महदूद है, जब खाना हो जाए ईमान खड़ा हो जाए तो अमीर के पीछे है, चल तेरी रिवायत सुनेंगे, मैंने कहा मेरे नबी
محبت. میں نے کہا سنت کی تعریف کر میرے بھائی. ہر وہ کام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قول سے بھی ثابت ہو بیڑے سے بھی ثابت ہو اسے سنت کہتے ہیں. میں بولا یہ مسواک کرے جیب میں تو لٹک رہی کہیں ہوں سنت. کیا بولا؟ یہ مسواک کیا واسطے ہے؟ بولے سارے سنت ہے. میں بولا مسواک یاد ہو گئی امام حسین کی محبت یاد ہو گئی. مسواک کی سنت یاد رہی اور مولا علی کی فضیلت یاد رہی. میرے آقا نے آپ کا سرور لولا ہمارے آنکھوں کی پنڈت ہمارے دلوں کا چائن سنیری جاری والے آقا لیتے ہیں تو مزہ ملتا ہے. ہم ان کا نام لیتے ہیں تو چہرے میں مزہ آتا ہے زبان میں لطف آتا ہے. کیونکہ ہم کہتے ہیں مولا ہم کو کوئی عمل کی ضرورت نہیں تیرے نبی کا نام رکھتے رہے. سمجھ میں آنا اللہ کی اب بولے کہ صاحب حضور کا نام لینا کافی ہے محمد رسول اللہ بولو کافی ہے رسول اللہ بولو کافی ہے. میں نے بولا بھائی اللہ بھی بولا ہوتا تو بولتا اللہ قرآن میں جا بجا حضور کو کیسے کیسے ناما سے پکارا اللہ بھی لطف لے لے کے بلا ہے کہیں بولا یاسین تیرے بندہ نے مبارک کہیں بولا محبت گر جائے گی. پورے نبی صرف عاشق رسول نے
दिन तक मर गया। अब सैयदों की बात करेंगे, सैयदों से मोहब्बत नदी के पास पूरे हुई मेरी कश्ती है, पानी आ गया, चलने लगी, दरमियान में डगमगाने लगी, मुझे खदशा पैदा हुआ कहीं डूब ना जाए। दुनिया की सबसे पहली कश्ती, दुनिया की सबसे पहली कश्ती पानी पे तीर रही है, खदशा पैदा हुआ किसे, नदी नूह अलैहि सलाम को कहीं डूब ना जाए। हाथ का कहा हाथ पढ़ा मेरी कश्ती को सही सलामत रहा, तो अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा। Just my love, too.
کشتی کو قرار جرج اندر ابراہیم خلیل اللہ مرکز صحابہ اسے انبیاء کے مرکز ہے کیا ہے سینٹر آف دا انبیاء ان سے نکلے صحابہ دو انبیاء دو رستے نکلے ایک آ کر نبی کے طرف گیا ایک آ کر نبیوں کے طرف گیا ابراہیم علیہ السلام کے پاس نا ابراہیم ایک کتاب لے کر جس میں تمام انبیاء کے قیامت کے صدا تک آنے والے سیدوں کے اور بڑے بڑے بزرگوں کے تصاویر موجود ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب آئے تو ابراہیم علیہ السلام دیکھتے رہے کہ آدم ہے یہ نوح ہے یہ شیش ہے یہ زکریا ہے یہ یحییٰ ہے یہ میں ہوں میرا بیٹا ہے دیکھتے رہے حضور کے پاس کیا آئے بڑے کہ یہ حضور آپ کو زمان ہے حضور کی یہ ایک تصویر پہ آ کے جب بڑے بڑھانے لگے نا دونوں ہاتھ کے بولے کے رک جاؤ تصویر کس کی زبردستی نہیں ہوئی جبرائیل نے کہا کہ امام حسین کی تصویر میں اس کی سمجھ میں لے جا رہا ہوں میں عشق کی بات کر رہا ہوں عقائد کے بعد میں ضعیف حدیث کی قوی ہوتی ہے قابل قبول ہوتی ہے سمجھ رہے ہیں آپ حدیث کا جو اصول ہے جمعہ جانتے ہیں تو جب دیکھے نا کس کا چہرہ امام حسین لوگوں نے کہنا ہاں ہاں کہ حسین کا چہرہ ہے جو آپ کے بیٹے کا فرض ہوا ادا ہے آپ کے بیٹے کا فرض ہوا ادا ہے یہ جو ہے یہاں قربانی لکھوا دیا نا اللہ نے وہ وہاں پوری کر سدھر جو دیکھ رہے آپ بولے کیا بول رہے ابراہیم نبی عاشق اسماعیل نبی عاشق اسحاق عاشق اب تو کہہ رہا ہے کہ دنیا میں عاشق ہم حضور کے بعد بنے ہیں انبیاؤں نے مصطفیٰ سے عشق کیا سارے نبی سے عشق کیا ابراہیم علیہ السلام نمرود کا نمرود جب آگ بنایا نا چالیس دن بھرایا اور ٹوپی بولتے نا ماشاء اللہ مسلمان ٹائپ آدمی تو اس اب بہت بڑی آگ لگنی ہوئی اس کو ڈالنے کے واسطے کیا کرنا چینج اپ اس میں ڈالے ابراہیم چھوڑے اب وہ پورا واقعہ بہت ہے میں مختصر جو عنوان ہے وہ بتا رہا ہوں عید کا چھوڑے نا جبرائیل آیا جبرائیل کا جو مقام ہے نا عرش مولا کے سائے تلے ادھر جو نکلا وہاں سے وہ اتنی تیزی سے آیا ابراہیم کو آگ میں چھوڑا نا وہ اڑ کر آگ لے جانے میں کتنا ٹائم لگے گا اس سے پہلے وہ آیا آ کر کہنے لگا ابراہیم کچھ بولنا ہے ابراہیم کچھ بولنا ہے ابراہیم دیکھ کر کہہ رہے ہیں تجھے بولوں پوجا تو بولے گا تجھے بولوں پوجا تو بولے گا وہ جانتا ہے آگ میں آئے تو آگ سے اللہ کتاب کھولا ہے کتاب کا گیا ہے ہمارے اندر کہ اللہ جس سے براہ راست کلام کرے وہ نبی ہے خبر ہے اب آگ سے اللہ کلام کرنا کسی کی مجال ہے تو بتاؤ کہ آگ نبی ہے صحیح بات ہے اللہ تمہارا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم ہوگا بولنا تھا
नहीं हुआ यार, अल्लाह ने भेजा उसको। इब्राहिम का जवाब अल्लाह जानता है और अल्लाह क्या बोलता है ये भी जानता है, बाद में क्या होने वाला है ये भी जानता है। जिब्राइल को क्यों नहीं भेजा, ये लोग दिखा है। हम आशिक है जरा रुखे जाएगा
की कमी है वो बात, तो जब अल्लाह के तरफ से हुक्म होता है मैं अपना सजदे से सर उठाता हूँ, और जब खुदा कहता है प्यारे इतना सोना है, क्या बात है, वाह इतना सोना है कितना प्यारा है, तो फिर जब अल्लाह इतनी तारीफ करता है कि तुम्हारे खाओ के नजीर सजदे में चले जाता हूँ, फिर सत्तर हजार तक साल तक मैं कहता हूँ सुभान रब्बिल्लाह वाले। वाले। क्योंकि आप याद रखो
کمال الگ چیز ہے عقل الگ چیز ہے بے شک اب بابا میں بولوں عقل دوائی کی سمجھے بھیجا سب کے رہتا عقل کسی کسی کے پاس ہوتی بے شک بھیجا ہے مطلب بھیجا ہی ہے الحمدللہ جانور بھی ہے بھیجا کتے کو بھی ہے شیر کو بھی ہے ہمارے بندی کا ایک معاملہ ہے عقل ہونے کے وجہ سے انسان اور جانور کا فرق ہے ورنہ انسان انسان نہیں جانور ہے جانوروں کو ہمارے جو چیز فرق رکھتی ہے وہ ہے نا اب عقل ہے ہمارے پاس بولے کہ صاحب بھیجا بھیجے تو عقل کو تعلق کچھ نہیں ہے عقل شعور کیا ہے سمجھداری آگے ہماری زبان کروڑ ٹکا آگے ہمارے یہاں میں کوئی چیز ہے سمجھدار بھیجا جانور کے پاس بتایا کہ نہیں سب ہے اپن نور ہے نور ہر کسی کو ہمارے کلکٹر بھی ہے انجینئر بھی ہے ڈاکٹر بھی ہے سائنس دان بھی ہے عالم بھی ہے حافظہ بھی ہے جاہلہ بھی ہے بے شک ہے نہیں بے شک ہاں بے شک اب بولیں گے سو ہے بے شک تو عقل ہے پھر کہیں کہ ڈاکٹر بنا تو بنا نہیں کیا بات انجینئر بنا تو بنا نہیں انہوں آ کر کلکٹر بنا تو بنا نہیں انہوں پولیس بنا تو بنا نہیں انہوں آ کر سائنس بنا تو بنا نہیں انہوں عالم حافظ بنا تو بنا نہیں وجہ کیا تو جاہل ہے عالم ہے یہ بھیجا ہے عقل اس کی عقل بڑھ کو ہے تیری عقل کم کو ہے کیا بولتے تمہیں بولے کم کو ہے کم عقل ہے نہیں ہے مطلب کسی کو اللہ عقل کا نور زیادہ دیتا کسی کو کم دیتا لیکن سنیا تو زیادہ دیتا عقل نور ہے بے شک ہمارا بھی نور ہے شہر کو کسی اور میرے خاندان میں بسا اللہ شہر
और तो समझाने के लिए सही बात है ना भाई, मेरे से मिलना तो डायरेक्ट आते थे, लोकली फिरते आते डायरेक्ट आते डायरेक्ट आते डायरेक्ट आते अल्लाह के रसूल को अल्लाह उनकी ज्यारत कराना हो डायरेक्ट बुला रहे था बेशक। आपको मालूम अभी से शरीफ है काबा एकदम सेंटर ऑफ द वर्ल्ड है, काबे के ऊपर आप स्वयं खड़ा करेंगे तो इसके सीधा सिदरतुल मुंतहा सिदरत के ऊपर अर्श मौजूद, ये रास्ता बिल्कुल शॉर्टकट है। कम रास्ता है ना, अच्छा रास्ता जाते हैं। अब काबे के छत पे सीधा सिदरत, सिदरत के सीधा अर्श, अर्श के सीधा कुर्सी है ना, कितना शॉर्टकट है, रोड चले जाओ। अपने ज्यादा करार है डरे बुला लेगा बेशक बेशक बेशक। आगे बहुत बड़ा नुकता दे रहा हूँ, हमारे समझ में आया होगा डायरेक्ट आया नहीं कहते बुराक पे बिठाया जिब्राइल को लगाम पकड़ने वाला बनाया। कहीं कहीं जिब्राइल अपने मकाम को देखकर फखर ना करे इब्लीस की तरह कि मैं असा की नए मलाइका हूँ, मैं मलाइका का उस्ताद, मैं इतना बड़ा काबिल बोला तू लगाम पकड़ का सरदार रहेगा। वाह वाह क्या बात है, अशरफुल अमलाइका रहेगा, मेरा नाम सिद्रा अर्श के नीचे रहेगा, लेकिन मेरे मुस्तफा के घोड़े की लगाम लगाम पकड़ा। हुजूर सवाल हुए, लगाम पकड़ कर जिब्राइल आगे जा रहा है, हुजूर बैठे हुए मूसा की कब्र पर, मूसा नमाज पढ़ रहा है, आदम की खबर पर, नूह की खबर पर, शीस की खबर पर, ज़करिया की खबर पर, सब के कब्रों पे फिरते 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 आसा पहुंचे तो मूसा अलैहि सलाम खड़े हैं। मूसा खड़े हैं हुजूर के इस्तकबाल में, वाह बुराक की रफ्तार कितनी है मालूम, ताशेड है मालूम, ताशेड दादेश उसकी जो हदूद है ताशेड की कितने सेकंड में एक पोस्ट मारो नफ्ता रहेगा, वैसा हजार गुना तेजी गुना की उसकी पहली नजर काम करती है वहां से खत्म। उतनी रफ्तार में जरा सोचो कौन तो भी फ्लाइट के छत पर बैठा है उतरता हूँ टुकड़े टुकड़े हो गया फ्लाइट कितनी रफ्तार से जाती है 270 320, ये रफ्तार को नहीं संभालते हैं हमारा जिस्म, मेरे नबी की रफ्तार बुरा की रफ्तार है वो, पहली नजर काम करती कि वहां से खत्म उत्तम तेज रफ्तार के घोड़े पर मेरा नबी बैठा है। नबी का जिस्म छोड़ो नबी के जुल्फ़ारे में है, उठती रफ्तार अब मैं कार चला मेरी मिनिमम मैक्सिमम स्पीड समझ लो 150, मैं जब चलाती हूँ इमरजेंसी 150 आ गया मेरी गाड़ी आई थोड़ी 180 समझ लो मेरी मैक्सिमम स्पीड, उससे आगे जाना पता लगता जा रहा है वो स्पीड में जैसे मैं बाबा के बाद छड़े हुए थे सारे लोग साहेब मुझे दिखता आवाज सुनिए आती नहीं सलाम
180 की स्पीड में गाड़ी जा रही है, सलाम वाले पर एक और पार स्लो है भी वो टेस्ट टाइम है। 180 की स्पीड में जाती हुई गाड़ी में हमारा ये आलम है, बड़े बड़े हत्या जी के मेरा नबी बुरा की तेजी पर उस पर बैठा है, ये देखकर मूसा नमाज कर रहा है। अब सुनो बड़ी जबरदस्त बात, ये काफिला मुल्के शाम से मक्के पर आ रहा था, उसे भी लेके आ रहा था। सुभान अल्लाह, मीना बीवी झगड़े करने लगी है, नहीं देखा? सुभान अल्लाह, रसूल अल्लाह रफ्तार की कौम है, उसको बैठे से अपनी कमाई के बाद ये सारा मामला। मुस्तफा मुस्कुराते फरमाते हैं ये मूल की गलत है, इंसान नहीं यहाँ नबी अल्लाह का नबी बैठा। जब बैठा मूसा ने सलाम पढ़ दिया सरकार से पहले मूसा ने अरे हफ्ता से कितने सेकंड में नहीं होंगे सफर, चार महीना बाद रिवायत में छह महीने का सफर होते सफर ये मस्जिद अक्सा मस्जिद अराम से बाद उन्होंने तीन महीने का मुसाफिर जिसकी वजह से रफ्तार तीन महीना पकड़ा हुजूर बुरा में इतनी में गए कितने इसमें गएंगे सेकंडों में गए जी सेकंड भी पर अरे मेरा जो चली सेकंड में आधा हिस्सा है सेकंड का बात ना सेकंड में आधा हिस्सा मूसा हो गया और बोले देखो भाई हुजूर से पहले मूसा हो गया बोले हुजूर मेरे रफ्तार से नहीं चले बुराक को बैठे क्या बात है मेरा नबी खुद की रफ्तार से ले गया उसको बैठा था बुराक की रफ्तार को भी मूसा की नबूवत की रफ्तार से है हर जगह मूसा दिख रही जी आपको लाजिम बताओ नमाज लेकर आप सब मूसा से बीच में बेशक نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ صاحب نے بولی نا صاحب کی بات صاحب بولے ہیں گے بارہ بارے روز ہو اور جگہ کی آکتی ہے مہینہ کیا کرتے دس پندرہ مہینہ ہم نے سارا کو کھانا بھی پارا بولے پبلک کے بیٹے بنایا ہوا پبلک پکارے میں نے بنایا ہوا میں پکارا تھا میں وہ صاحب نے بیٹے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد تسلی یہ ہے کہ عوام سنتی ہے سبحان اللہ تم نے پکارا تو پکارا کے صاحب ہمارے کو پکارا عوام پکارے تو میں تمہارا ایک بنا رہا ہوں عوام کا بنا رہا ہوں بے شک اور تعلق کا خاطی سلسلہ آہا ہم کو بڑی ناز ہے بہت سے کام کر تو بلا مسئلہ پر سلسلہ اس آرے سلسلہ اب یہ ناز یاد رکھنا بتانا ہے مجھے لاش کو یاد دلانا اس طرح میرا حافظہ کمزور ہے یاد دلانا اور بھول گیا ہوں کیا دلانا ہے کیا دلانا ہے موسیٰ کا ایک پانی بارے گا آخری میں سمجھے اب بیٹھ مجید احسا میں گئے اذان کی بیٹ پڑے حضور نماز پڑھے صحابہ کو پورے انبیاء سرکار کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھے آپ علیہ السلام پکڑ کر آگے بڑھے آپ کو معلوم ہے شریعت کا ایک اصول ہے نماز پڑھانے کے لیے حافظ قرآن ہے کوئی بے حافظ ہے تو حافظ کو آگے بڑھے سب حافظ ہیں تو عالم کو کوئی عالم ہے تو اس کو آگے بڑھا سب عالم ہیں کوئی مفتی ہے تو اس کو آگے بڑھا سب مفتی ہیں
जो अच्छा कुरान पढ़ता हो, जिसके पास अच्छी लहर हो, अंदाज हो, उसको आगे बढ़े। सब अच्छा पढ़ते हैं, सब चाहिए जो सबसे सोना हो, सबसे हसीन हो, उसको आगे बढ़े। और सब खूबसूरत हो तो जो सबसे ज्यादा मुत्तकी हो, उसको आगे बढ़े। और सब मुत्तकी हो, सबसे ज्यादा परहेजगार हो, उसको आगे बढ़े। किसी उसूल है, ऐसा नहीं है कि उसके बर मुखालिफ के एकदम चल जाए तो नमाज हो जाती है। लेकिन नमाज पढ़ाने के लिए कोई आयता न है, मतलब उसूल है। ठीक है, उसूल। हुजूर ने कहा बाबा, तो तमाम अंबिया की भी इंसानों की बात है, बात पढ़ाओ। आलम जिसे उनका नाम आदम क्यों रखा गया, सबसे पहले दुनिया में जो दम आया उन्हीं से आया। आदम इतना शान लोग ध्यान से पढ़ रहा हो, आदम का नाम मालूम। जब आदम की रूह आदम के अंदर जाने घबरा रही थी तो आदम का जिस्म पुकारा आदम आदम। तो वो जो दम था जो आदम के अंदर आते हुए आदम ने दम दम आया, वो दम जो था वो मुस्तफा का दम था। तो जिसमे आदम ने पुकारा दम तो मुस्तफा ने रूह आया तो दम में दम आया। तो अल्लाह ने कहा ये पाक मजा आया तो इसको कोई अपना नहीं बल्कि आदम रखे। आदम का नाम ही मुस्तफा का जिक्र है। ऐसे मजाक करते जाए तो बहुत है, भगवान से हटा नहीं जाता। आदम ने कहा मैं जाहिर सबका बाप हूं, आप हकीकत के मेरे भी बाप हैं। यूसुफ ने कहा ऐसा है याकूब, आप इश्तिहानी तो अलग की बात है, आपसे बात हो मैं आप हूं। ऐसा नहीं आप में खुदू थोड़े लोगों में आ जाऊंगा भी मैं आपकी बात करूंगा। दो लाख किसे भी बुलाया, तोहफा नहीं मिला, नबी को बुलाया तो सरकार की शान की बात है, सरकार फखर नहीं करते। कोई बात होते सीधा जाके खड़े हो जाते मैं पढ़ा दू पढ़ा नहीं है सारे Yeah.
और सबने आज की बताया आवाज हमारी यही आरजू है आखिर में फाइनल टच आहा बुकर में रे आजम आहा फकीर में आजम जिसकी जबान अतहर से तूफान मुसलमान होते हैं जबान अतहर की गुफ्तार आलम यह है कि मुस्तफा खड़े हुए बोले आपका अल्लाह की बारगाह में जाना सबका सब मामला किताब बता दिया सब कुछ बता दिया अब वहां से हुजूर आसमान में जाने लगे तो जमीन का हिस्सा हुआ वरना नमाज आपसे जुदा होना नहीं चाहता मोड़ा ऊपर उड़ा तो हुजूर ने कदम मारकर कहा कि यही जगह है तो रुक गया आज भी मुझे ऐसा जाओ तो जमीन का हिस्सा आसमान में ऐसा नहीं है उसके नीचे लोग जाकर नमाज पढ़ते हैं उसके नीचे लोग जाकर आज भी नमाज पढ़ते हैं आप यूट्यूब का इंटरनेट का जमाना देख लो आप हुजूर कह रहे वहां से पहले आसमान पर एक नदी से दूसरे आसमान पर और एक नदी से मुलाकात करते करते तो जहन्नम का भी मुशाहिदा किया जन्नत में भी गए जन्नत का भी मुशाहिदा किया सब ये मेरा सवाल ये है अल्लाह का दीदार करने के लिए गए थे तो सारे दुनिया फिरते हुए कहीं घूम गए अब जवाब सुनो आ गई है आखिरी घड़ी आहा कहा हुजूर अल्लाह का दीदार करने के लिए नहीं बल्कि अल्लाह तो हुजूर को दुनिया पिला रहा है सबसे जो मुलाकात करा रहा है ये दिखाने के लिए नहीं तुमको जो मौका नहीं मिला इनको मिला मेरे नबी को मेरे दीदार के लिए बुलाओ ये नहीं बल्कि सबको दिखाना है असल में तो देख ना सके दुनिया में दिखा दिखाने देखना सर तजल्ली जलाले खुदा पर
कुछ नहीं हुआ तो फिर जमाले सोए मोहम्मद तुझे मेरे सोने में देखा है। हाँ मैंने भी देखा, किताब में भी देखा है, इमामत में भी देखा है, वाज़ और नसीहत में भी देखा है, और सबसे पहले गुलाब से उतरते हुए मैंने देखा। और क्या चाहिए, तड़ाप और है। तो अल्लाह ने कहा ठीक है, आसमानों में चले गए। जब आसमानों में दर्जा दर्जा जाने लगे वहां पर मूसा मिले, बाद रिवायतों में पांचवें आसमान। बोले मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, बोले या रसूल अल्लाह अल्लाह की बारगाह में है मैं अल्लाह से मुलाकात हुई। मूसा बोले नहीं बोला अभी तरफ हुई और देखा था। अल्लाह ने कहा ठीक है, इसकी तरफ ऐसी मिलने वाली नहीं हो तो क्या किया जाए, 50 नमाजें दो। इसके मूसा के सदके में नमाजें 50, क्योंकि एक बार ग्रीस में मिली, दूसरे बार तड़प में मिली, तो क्या किया जाए, 50 नमाज हुजूर लेकर आ रहे हैं। अब लोग ये भी बड़ा परेशान होकर कहते हैं भाई नमाज मेरा पढ़ ली, बोला उससे पहले जो हुजूर पढ़ रहे थे वो क्या थी, गारे हिरा में जिब्राइल के साथ पढ़े वो क्या थी, ये नमाज नहीं तो क्या है, और कभी जब कुरान के साथ पढ़ा तो वो क्या है, नमाज बाद में फर्ज हुई, नमाज अदा है अल्लाह ने इतना भाग ही किया अल्लाह ने उसको फर्ज कर दिया। मेरा आज पे नमाज नहीं है, 50 नमाजें थी, अल्लाह जानता है नमाज नहीं पढ़ेंगे, लेकिन ये मूसा की तड़प और उनकी जो आग है उसे बुला 50 दिन आने लगे यार सुनना क्या मिला होगा, वो फिर तो बोल मिले नमाज कितनी 50 नहीं पढ़ सकती एक मिनट तो दो टाइम ही नहीं पढ़ सकती आपको पता उसके काम से आहा। एक पहले तरीका पहले तस्वीर का एक बात बता दो बात करो, एक वाले का जिक्र एक बजे गए बोले उम्मत का नहीं पढ़ सकी थोड़ा कम पढ़ ले, अल्लाह ने कहा 5 नमाज तो 45 नमाज लेकर आए। मूसा कहने लगे अभी कितने दिन, अल्लाह ने 5 नमाज की नहीं पढ़ और फिर 5 कम की तो आए कितने 40 नहीं हुआ 9 बार यह सिलसिला था। तो जब 5 नमाज लेकर आने लगे ना तो अल्लाह ने कहा अभी आने वाले तो है, बड़ी मारिफत की बात बताऊंगा लेकिन मेरा वादा तो वही रहेगा, आपकी उम्मत को मैंने 50 नमाज दी है आपके सदके में, लेकिन सवाब 50 का मिलेगा, 50 का सवाब। सोनिया तेरे मुखड़े में बड़ी असर आने लगे। मूसा यार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने 5 भाई पर चारों पर बताओ, हुजूर के लेकर मुझे 1000 हर बार गया 5 5 कम किया, अब गया नहीं 5 भी कम करा